मिस यू केस, क्योंकि तू कटा जाएगा। मैं बहुत मिस करूँगा तुझे। अब इतना बड़ा केस पालने के लिए बहुत टाइम लगेगा। लव यू केस, लव यू वेरी लव यू, क्योंकि कल कटाने वाला है मेरा केस। ये बहुत दुख की बात है, अगर कोई बात नहीं, फिर पाल लूँगा केस। फिर भी आई मिस यू केस। इतना मस्त केस है, कटाना पड़ेगा। घर बहुत गाली सुन चुका हूँ केस के लिए। अब क्या करूँ, स्टूडेंट लाइफ इज स्ट्रगल लाइफ, इसलिए कटा लूँगा कल।